पिस्टन के वो हमने रिप्लेस कर दिए हैं, क्योंकि जब भी आप हेड सिलेंडर खोलें, आपकी बाइक ज़्यादा चली हो और जेन्युइन पिस्टन पे चल रही हो, तो बेहतर यही है कि आप उसके रिंग तब्दील कर दें। अदरवाइज़ आप खोल के दोबारा जब फिट करेंगे, हो सकता है आपकी बाइक का इंजन स्मोक मारने लग जाए, इंजन से ऑयल कम होना शुरू हो जाए। तो जो पिस्टन के ऊपर इन वाली साइड होती है वो आपने कार्बोरेटर वाली साइड पे ही करनी है, यानी इनटेक वाल वाली साइड पे, बड़े वाल वाली साइड पे। पिस्टन फिट करने के बाद आपने पिस्टन का लॉक परफेक्ट तरीके से बिठा लेना है। उसके बाद